ये आवाज जंगल में आपकी जान ले सकती है। सबसे पहले अगर आप जंगल में किसी वाटर सोर्स के आसपास हो और तभी आपको ये आवाज सुनाई दे तो वहाँ से जितना दूर हो सके भाग जाओ, क्योंकि वो एक क्रोकोडाइल की आवाज थी जो आपके आसपास मौजूद था। नेक्स्ट, घने जंगल में लंबे वक्त तक अकेले भटकने के बाद उम्मीद की ये आवाज सुनाई दे तो इसे इंसानों की आवाज समझने की गलती ना करे, क्योंकि वो आपकी आखिरी गलती होगी। बिकॉज ये हाइनास के ग्रुप की आवाज थी जो एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे थे कि उनका अगला शिकार यानी कि आप उन्हें मिल चुके हो। फाइनली इस आवाज को सुनने के बाद तो आपका जिया धक धक करने लगेगा। दरअसल ये एक हिप्पो का साउंड था जिसकी टेरिटरी में आपने कदम रख दिया था। तो बताओ कौन सी आवाज